अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैंने आपको बोला था कि मैं आपको माल रोड घुमाऊंगा, तो ये चेक कर लें आप माल रोड की रौनकें। आ गए आपको माल रोड लेके हम मरी माल रोड। ये देखें जी, ये माल रोड पे खड़े हैं हम। ये माल रोड की रौनक जगह है। ये माल रोड पे सारे रेस्टोरेंट खुले हुए हैं। मरी में इस टाइम टेम्परेचर जो हो रहा है वो हो रहा है 5 to 6 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हो रहा है और रात का टाइम है और फुल जो है वो इंजॉय हो रहा है यहाँ पे। आप देख सकते हैं मेरे पीछे भी जो है वो लोग इंजॉय कर रहे हैं, काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं लोग और फुल मज़े कर रहे हैं यहाँ पे लोग। बहुत मज़ा आ रहा है। अभी हम खाना खाएंगे यहाँ पे, खाना खा के फिर आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम गाइस, जिस तरह मैंने आपको दिखाया रात को माल रोड, तो मैं रात को आपको जो है वो मरी का रास्ता यूँ नहीं दिखा सका क्योंकि हम जो है वो यूपीए से लेट हो गए थे, रात को आए। तो अभी हम माल रोड से जो है वो रात को माल रोड मैंने आपको दिखाया, उसके बाद स्टे करा हमने। अब हम आ गए मरी के एक पॉइंट पे, ट्रेन स्टेशन है ये। यहाँ से जो है ये बहुत खूबसूरत ट्रेन सफारी है मरी की, वो हम अभी इंजॉय करने वाले हैं। आपको दिखाते हैं ट्रेन सफारी और बहुत ज़बरदस्त व्यू है यहाँ पे। ये जा रही है, अब हमने टिकट्स ले लिए हैं यहाँ के। ये ट्रेन सफारी है, अब हम ये ट्रेन सफारी इंजॉय करेंगे और आपको साथ लेके चलेंगे। बहुत मज़ा आने वाला है और आगे अब दिन हो गया है तो बहुत सारे पॉइंटों पे आपको लेके जाएंगे और दिखाते हैं आपको बहुत सारी चीज़ें। हाँ तो व्यूअर्स, हमारी जो है वो ट्रेन सफारी शुरू हो गई है और अब हम जो है वो ट्रेन सफारी में ट्रैवल कर रहे हैं और ये व्यूज़ देख लें आप, कितने खूबसूरत व्यूज़ जो हैं वो बराबर में चल रहे हैं हमारे। हाँ, और ये ट्रेन है, ये आगे जो है वो फैमिलीज बैठी हुई हैं। सुबह सुबह का टाइम है ना, इस वजह से थोड़ा रश नहीं है अभी, तो हम जो है वो होटल से सुबह सुबह निकल गए और ये ट्रेन जा रही है हमारी। मरी में बर्फ़ भी है, ऐसी बात नहीं है। कैमरा हिल रहा है, ट्रेन हिल रही है, काफ़ी हाइट पे जाने वाले हैं हम। हाइट पे बहुत अच्छा ज़बरदस्त व्यू है जी, बिल्कुल। व्यू चेक करें, आपको मैं व्यू दिखाता हूँ। ये देखें व्यू, ये ट्रेन जिस पॉइंट पे जा रही है ना वो भी बहुत खूबसूरत पॉइंट है, वो भी बहुत खूबसूरत पॉइंट है। काफ़ी बर्फ़ पड़ी हुई है यहाँ पे। बहुत खूबसूरत राइड है ये। मरी आए तो लाजमी जो है ये ट्रेन राइड करनी है आपने। ये मैं दिखा रहा हूँ आपको पूरी राइड। ये ट्रेन में जो है वो हमारी अनाउंसमेंट हुई है कि लेफ़्ट साइड पे जो है वो अच्छे व्यूज़ हैं, आप लेफ़्ट साइड पे देखते हुए चलें, ठीक है। वाकई बहुत खूबसूरत व्यू है, बहुत खूबसूरत व्यू है। ये लोग जो है वो एंजॉय कर रहे हैं ट्रेन में, जो है वो सेल्फियाँ चल रही हैं और वीडियोस बन रही हैं। अब मैं करूँगी, ठीक है। और बहुत खूबसूरत ट्रेन है ये, वाकई बहुत खूबसूरत व्यू है। आपको जो है वो हमने ट्रेन सफारी की राइड दिखाई। अब हम जो है वो चल पड़े हैं पथरियाटा की तरफ, ठीक है। पथरियाटा की तरफ हम चल पड़े।
आपको पथरियाटा दिखाते हैं और वहाँ पे भी बहुत अच्छे पॉइंट है, वो दिखाते हैं आपको हम। सीट बेल्ट लगा लें और ये हमने सीट बेल्ट लगाई और ये हम नीचे उतर रहे हैं। टेम्परेचर है बॉस इस टाइम 8 सेंटीग्रेड। अगर मैं कैमरा दिखाऊँ आपको तो गाड़ी बता रही है आउटसाइड का टेम्परेचर जो है वो 8 सेंटीग्रेड है, ठीक है, ये देखें। और 649 किलोमीटर अभी तक हम चल पड़े और ये व्यू है यहाँ का, बहुत ज़बरदस्त व्यू है। व्यू चेक करें आप। और ये वही रोड है जो मैंने आपको बताया था जहाँ पे जिस तरह गाड़ी चलानी है। 1 वे ट्रैक है पथरियाटा का। मरी की तरफ से अब हम उतर रहे हैं पथरियाटा में मैं आपको जो है वो बहुत अच्छे पॉइंट दिखाता हूँ। वहाँ पे आप कितना खूबसूरत ट्रैक है ये। बस गाड़ी एहतियात से चलाएं। यहाँ पे काफ़ी जगह पे जो है वो बर्फ़ आ रही है, मेल्ट हुई भी, तो जो है वो ये हम पहुँच गए पथरियाटा टॉप। का मूड बन गया भाई, तो आगे ऑर्डर पे लगा लेंगे गाड़ी आपकी। हम पहुंच गए, मैंने आपको बताया था पथरियाटा टॉप कश्मीर पॉइंट। यहाँ पे देख लें कितनी बर्फ़ है, ये देख सकते हैं बर्फ़ ही बर्फ़ है। यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो अभी इस टाइम जो है वो 1 टेम्परेचर हो रहा है, ठीक है। आइस ही आइस है यहाँ पे। देखिए फैमिलियाँ कैसी इंजॉय कर रही हैं और जो है वो बहुत बर्फ़ है यहाँ पे और बहुत खूबसूरत जगह है। अगर आप पथरियाटा आएँ और कश्मीर पॉइंट ना आए तो मज़ा नहीं आएगा भाई। आपको ज़रूर जो है वो पथरियाटा आए और कश्मीर पॉइंट तो आना पड़ेगा। ये देखिए इस टाइम यहाँ पे कैसी बर्फ़ हो रही है, बहुत खूबसूरत व्यू है, बहुत अच्छी जगह है। रास्ता बहुत थोड़ा सा ख़राब है लेकिन एहतियात से आना है। मैं आपको वापसी में जो है वो रूट दिखाऊंगा व्हीकल का, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा आने वाली वीडियो ताकि आपको ज़रूर मिले।